Good afternoon, everyone. I'm really very thankful that you guys are here, and that is my first experience. I'm enjoying here, so I'm really very excited, happy, and a little bit nervous also. Because I have taken so many conferences and all, but you know, with the new space, with the new people, we cannot say that that stress or something, but hesitation is always there, right? So आपके पास बहुत बड़ा नॉलेज है, सो मेरे लिए ये बेटर है दैट यू ऑल आर हियर. सो लेट्स स्टार्ट. व्हाई आई एम गिविंग दिस नेम इज आरोग्यम धन संपदा, बिकॉज मोस्ट ऑफ द टाइम द पीपल हैव नाउ फॉरगॉटन दिस वर्ड इज, यू नो, द सेम टाइम पीपल व्हेन यू नो द पीपल वर गोइंग टू द जंगल for the education, normal, basic and formal education for 18 years, 19 years of life. So, मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लगता है हमेशा, how we can acquire that type of knowledge? That is what true knowledge is. What we are doing is right now, that at a school level I'm going and connecting with the people, interacting with the like principals and all management. So somewhere they also well known about the structure of study today. It is all about, you know, the teachers are coming for why? Their job is there. They have something to do for that half an hour. They are coming, they are doing it, and they are go. So problem यहाँ पे ऐसा हो रहा है कि जो actually जो crisp होना चाहिए, बच्चों में मिलना चाहिए, वो नहीं जा रहा है. Chapter is really very good. The biology and all science and all, everything is really very good. जो stuff है उसके अंदर, because problem ये हो रहा है कि वो stuff का जो essence है ना, वो लोगों तक पहुँच नहीं रहा है, students तक पहुँच नहीं रहा है. तो जब student के साथ जाता हूँ, they are studying only for, you know, getting that marks, 90%, 80%, और you know, G clear करना है, NET clear करना है, उस college का target है. So they are studying for that particular purpose. Actually, that is meaningless purpose. Actually, that is not purpose. We cannot say that purpose. We can say that that is goal. We can say that is target. If you are following target, it means not you are reaching to your, you know, life goal or something. So, I genuinely feel that ये जो प्रोग्राम है, मैं सच में स्कूल लेवल पे भी देना चाहता हूँ, लेकिन द पीपल आर रियली नॉट रेडी टू टेक दिस काइंड ऑफ प्रोग्राम. दे वांट प्रोग्राम लाइक, यू नो, आई हैव प्रोग्राम दैट कॉल, यू नो, स्कोर मल्टीप्लायर. दे ऑलवेज आस्क फॉर दैट स्कोर मल्टीप्लायर, हाउ टू प्रिपेयर यूर सेल्फ फॉर एग्जामिनेशन. दे ऑलवेज आस्क फॉर इट. इट मीन्स वॉट एग्जैक्टली? इनडायरेक्टली दे आर स्टिक टू दैट नंबर्स. Ultimately, everybody, from even from management to the students, everybody stick to that numbers. Just forget everything, that how I could connect with people, how I can behave with people. Now we don't want that. What we want is, just tell me simple way how can get 90%. So somewhere I have to give the name like score multiplier, but in that score multiplier I never take anything like how can you score multiply yourself. I take first is self preparation, second is take in two parts, second is take exam preparation. That is so important. That's why with this sessions I'm going to tell them that how it is important, how we can it is a so simple program. बहुत ही सीधा रखा है मैंने. देर इज़ नथिंग कॉल कुछ ऐसे, बहुत सारी चीज़ें पढ़ी है मैंने, सब कुछ किया है, सब कुछ है, डेटा कलेक्शन ला सकता हूँ, लेकिन जो मैं कर रहा हूँ, माई एक्सपीरियंस, आई ऑलवेज लव टू बिलीव इन दैट, कि मैं जो कर रहा हूँ, आई जेन्युइनली, दैट इज़ माई, यू नो, वॉट वी कैन से, मेरा हक है, हो कि आई कैन रीच टू द पीपल विद दैट स्टफ. सो आई एम डूइंग दैट विद दिस. It is very simple way, but when, in my opinion, when I think about Aarogyam, so we always think Aarogyam means that physical things. There are three things always says that in Sanskrit, it is Aarogyam word ka jo meaning unhone bataya hai. That is a rog. Rogya, it means rog. Matlab rog mukti. रोगों से मुक्ति कैसे पाई जाए. अभी रोगों से मुक्ति आ गई तो रोग किसी को होते हैं? शरीर को होते हैं, ये सब लोग सबको पता है, और ये मान्यता है. मैं बोलता हूँ, एक बिलीफ सिस्टम बनाया हुआ है कि रोग शरीर को होते हैं, ऐसा नहीं है. रोग मानसिक भी है,
रोग ब्रेन लेवल पे जिसको बोलते हैं ना मानसिक फिजिकल मेंटल एंड ब्रेन जिसको इंटेलेक्चुअल जिसको बोल सकते हैं तो इन तीन लेवल पे रोग होते हैं और मुझे जब पढ़ रहा था ये सब चीज़ों को मैं और पढ़ के मैं देख रहा हूँ आजू बाजू हर जगह और आपको भी अच्छा खासा अनुभव इस चीज़ का इंटेलेक्चुअली और फिजिकली पीपल आर नॉट इल पीपल आर मोस्टली 90% टाइम पीपल आर इल विद दैट यू नो द मेंटल इलनेस आर देयर मेंटली बहुत लोग डिस्टर्ब हैं आज अगर देखा जाए तो ये तो स्टडी में हर बार बताया जाता है और बताते भी ये लोग हमने बहुत बार सुना भी है कि 90% जो इलनेस है दैट इज मेंटल मतलब रियलिटी में है ही नहीं हम वी हैव क्रिएटेड आवर सेल्फ और इसलिए आते मतलब क्या है 10% सिर्फ जो किस चीज की वजह से वो भी 10% क्यों है पोल्यूटेड एयर अडल्ट्रेटेड फूड पोल्यूटेड वाटर जो चीज़ें हम एवरी टाइम ले रहे हैं उसकी वजह से वो 10% है फिजिकल लेवल पे और जो भी हमारी रोज की आज की जो पूरा हमारा पैटर्न है शेड्यूल है लाइफ जीने का उसके लाइफस्टाइल है उसके वजह से ये सब चीज़ें हम लेके आते हैं कहीं ना कहीं से रोज़ ऐसे लोगों से मिलना ऐसे जगहों पे जाना इधर खाना उधर खाना इस वजह से ये सब चीज़ें हम 10% लेवल पे लेके आते हैं लेकिन 90% इट इज़ ऑल अबाउट मेंटल राइट सो एग्जैक्टली सो व्हेन आई think on it so there are four pillars I'm talking about this in this sessions I'm sorry six pillars I'm going to talk about three pillars are most important which is you know connected to our health directly or last ke jo teen pillars hai I'm going to talk about it is not nowhere connected to our health but agar dekha jaye to वो उसका सबसे बड़ा हाथ है हमारी ये बिल्डिंग को मजबूत बनाने के लिए टॉप फ्रॉम टॉप टू बॉटम टोटल इवन मेंटली टू सो दैट सिक्स पिलर्स आई एम गोइंग टू टॉक अबाउट बट उसके पहले जब जैसे मैंने बोला कि मैंने जब सोचा मैं पढ़ रहा था ये सब चीज़ें जब से मैंने यहाँ पे ये दे दिया अपना मेरा डेट मिल गया तो मैंने बोला चलो एक थोड़ा सा एक स्टडी करते कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है जो गूगल बताता है हमें जो यूट्यूब बताती है हमें उस लेवल पर गया मेरा तो एक्सपीरियंस था ही था वो अलग है तो मैंने एक चीज़ जानी मेरे लेवल पर आई कम टू द कंक्लूजन दैट What exactly health means? ये सवाल में हमारे मन में हमेशा आता है कि health का सही मायने में मतलब क्या है देखा जाए तो fit and strong body, जिसको physics हम बोलते हैं right? Your brain active and sharp brain, intellectual, और mentally you should be calm and composed and relaxed. इन तीन level को अगर हमने एक किया जाए तो वो pure health हम बोल सकते हैं उसको राइट तो मुझे ये समझ में आया कि ये चीज़ें अगर है तो इनके ऊपर काम करना सबसे ज़रूरी है तो मतलब बाकी सब चीज़ें छोड़ देते वी विल टॉक अबाउट द सिक्स पिलर्स दैट इज सो इम्पॉर्टेंट वी विल गो टू द फर्स्ट इज कॉल्ड फूड फर्स्ट पिलर इज कॉल्ड फूड मतलब तीन सबसे इंपॉर्टेंट पिलर जो मैंने बोला डायरेक्टली हमारे हेल्थ से रिलेट करती है दैट इज वॉट फर्स्ट इज अ फूड न्यूट्रिशंस जो हम ले रहे हैं एवरी डे अभी हम लोगों को ये अच्छे से पता है नो बडी कैन 100% श्योरली सेज दैट कि वो 100% प्योर फूड ले रहा है कहां पे भी जाओ नो वेयर नो बडी कैन से दैट आई एम टेकिंग 100% प्योर हाइजेनिक और न्यूट्रिशंस जो मैं ले रहा हूं दैट इज एग्जैक्टली एग्जैक्टली एंड इवन इफ वी आर टेकिंग मील्स फ्रॉम होम इवन ऑल द टाइम्स घर से भी ले रहे तो भी हम बिल्कुल नहीं बोल सकते कि वो प्योर है क्योंकि अडल्ट्रेशन जो अभी हो रहा है एवरीवेयर इज हैपनिंग देयर चलो हमने ये भी मान लिया कि ऐसा हो रहा है तो हमें ऐसा कुछ करना चाहिए फार्मर के पास से कोई चीज़ें डायरेक्टली मंगानी चाहिए अभी हम फार्मर के पास भी पहुंच भी गए इफ़ यू गो टू द फार्मर डायरेक्टली उनके फार्म पे चले गए और वो जहां से उगा रहे वहीं से भी फिर से लेके आए फिर भी मैं बोलता हूं इट इज़ नॉट प्योर बिकॉज जो फर्टिलाइजर्स है जो यूज कर रहे हैं उस इस हाँ एग्जैक्ट वो पेस्टिसाइड्स है फर्टिलाइज है इस लेवल पे यूज किया जा रहा है बिकॉज एवरीबडी वॉन्ट यू नो द क्वांटिटी ऑफ थिंग्स धंधा बढ़ाना है बिजनेस इट इज एवरीथिंग इज बिकम लाइफ ऑल्सो बिकम लाइक अ बिजनेस एवरीबडी इज लुक एट द लाइफ लाइक अ बिजनेस जो कोई भी हर्बल प्रोडक्ट भी किसी को बेचने जा रहा है उसके माइंड में भी हर्बल थॉट्स नहीं है
is selling his herbal product, which is really good for the health, or genuine product. लेकिन वो जा रहा है बेचने के लिए उसके thought भी herbal नहीं है. मतलब adulterated thoughts are there. Right? मतलब उसका एक ही मायना है 2000 की bottle है. Anyhow, I have to simple. I have to sell it, simple, nothing else. मतलब एक thought के साथ चल रहा है, ये sales का सबसे बड़ा दुविधाई वाली बात है, लेकिन वही हो रहा है आज. मतलब सोना हाथ में है, लेकिन बेचने का तरीका लोखंड वाला है. So, that is not good. यहाँ पे जैसे मैंने बताया, तो यहाँ पे हम कर क्या सकते हैं? जैसे सर ने बोला कि हमारे हाथ में तो कुछ है नहीं, क्योंकि अभी फार्मर के यहाँ जाके भी बैठे तो भी अडल्ट्रेटेड फूड ये आ रहा है डायरेक्टली और इनडायरेक्टली. तो हम कर क्या सकते हैं यहाँ पे? सम थिंग्स आर देयर इन नॉट इन आर हैंड, जिसको हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं. आप कितना भी घर पे बैठ के कुछ भी हम सोचे, कुछ भी लेवल पे कुछ करें, लेकिन जहाँ से भी फूड लेके आ रहे हैं हम लोग, वो पूरा मेसअप है, मिक्सअप है, कुछ ना कुछ उसमें ऐड माइनस प्लस किया हुआ है. थोड़ा सा स्टडी कर रहा था मिल्क, हम जो हर किसी के घर पे दो दो तीन तीन टाइम तो आता ही है, एटलीस्ट दो टाइम तो कंफर्म, सुबह और शाम. तो मिल्क में जब मैंने पढ़ा तो आई कांट बिलीव दैट इंडिया मिल्क प्रोड्यूस करती है 14 लाख लीटर एवरी डे. इंडिया में 14 लाख लीटर एवरी डे मिल्क प्रोड्यूस होता है, लेकिन कंजम्पशन है 64 लाख लीटर. इसका मतलब है 50 लाख लीटर मिल्क हम जो ले रहे हैं, इट इज एब्सोल्युटली डेटोरेटेड आर हेल्थ एवरी डे. कुछ भी चावल का पानी मिक्स किया जाता है, चूने का पानी मिक्स किया जाता है, क्या पाउडर तो है ही है, वो सब में है, वो थैली में भी आते हैं फैट के रूप में, इसके रूप में. मतलब नथिंग इज कॉल्ड प्योर, कुछ भी नहीं है. तो व्हाट वी शुड डू देन? अभी कुछ भी नहीं है तो क्या बस अब डाल दे हाथ? नहीं, देर इज समथिंग दैट वी कैन टेक केयर. ठीक है, ये चीज़ें सी, फर्स्ट ऑफ ऑल अभी इतने सालों से हम खा रहे हैं, आज नहीं हो रहा है, कब से हो रही है, इसका मतलब हम जी तो रहे हैं. तो समथिंग इज देयर दैट इज सो इम्पॉर्टेंट, इज दैट नेचुरली जब हम पैदा हुए वी वर 100% हेल्दी गाइज. एवरीबडी जब हमने जन्म लिया तब हम पूरी तरह से हेल्दी थे, और एटलीस्ट 6 महीने तो थे ही थे, क्योंकि 6 मंथ तक हम माँ का दूध पी के निकालते हैं, और ज़्यादा से ज़्यादा पानी, वो भी माँ पानी कौन सा भी कौन सा ग्रैप वाटर या कौन सा वो आता है वो पिलाती है, हाँ वो पिलाती है, या तो गर्म पानी ठंडा करके पिलाती है. तो कुछ भी नेगेटिव नहीं जा रहा है या अडल्ट्रेटेड नहीं जा रहा है. तो वो हेल्थ है ना, दैट इज़ प्योर हेल्थ वी कैन से, जो सबसे इम्पोर्टेंट है. अभी उसके बाद हमारी ज़िंदगी चालू होती है, हम इधर उधर का खाना शुरू करते, सब कुछ हो जाता है. उसके बावजूद भी, इतना सब कुछ होने के बावजूद भी अगर हम मजबूती से आज हैं, और बहुत सारे लोगों की ऐसी हेल्थ है जो 100% अच्छे है, 99% तो वही है अच्छी. तो इतना सब कुछ गंदा मैं बोल रहा हूँ, अडल्ट्रेटेड मिक्स्ड खाने के बावजूद भी हम मजबूत कैसे हैं? बिकॉज इट इज गिवन बाय नेचर. हम हेल्दी पहले से है, अनहेल्दी होना हमने लाया अपने अंदर, इधर उधर जाके, इधर उधर का खाके, बिना चीज जो नहीं खाना चाहिए वो भी खाके, हमने अपने आप को अनहेल्दी बनाया. हमने अपने आप को हेल्दी नहीं बनाया, बिल्कुल भी नहीं. हेल्दी हम है ऑलरेडी, इट इज़ गिवन बाय नेचर, इट इज़ गिवन बाय गॉड, वी कैन से इट इज़ गिवन बाय नेचर. तो हम ऑलरेडी नेचुरली हेल्दी है, मतलब इस बॉडी में ऐसे फंक्शनल मशीनरीज ऑलरेडी लगे हुए हैं कि वो कोई भी चीज़ें नहीं चाहिए, वो जो चाहिए वो लेगी, नहीं चाहिए वो बाहर फेंक दी. Automatically, it is process going on inside. वो सब कुछ हो रहा है, और जो नहीं चाहिए वो अलग अलग तरीके से बाहर निकल रहा है. That we, कोई बोलने की जरूरत नहीं, there are so many things जिसके जरिए वो चीजें बाहर निकलती रहती है, right? So इसका मतलब है food जब हम बोलते हैं तो food में हम इसमें कोई चीज़ें ऐसी है जो हमारे हाथ में नहीं है, कुछ कर नहीं सकते उसके बारे में, उसको प्योर करने का तो हमारे हाथ में कुछ जरिया है ही नहीं, या प्योर खाने का भी जरिया नहीं है. तो एक चीज़ हमें पहले समझनी चाहिए कि हमारे अंदर ऐसा स्ट्रक्चर ऑलरेडी बना हुआ है कि वो हमें प्योर रखने के लिए काफ़ी है. बिलीव दैट फर्स्ट, देयर इज समथिंग विच मेक्स एवरी डे. मैं आपको बता दूँ, 24 घंटे में हम जो भी कुछ कर रहे हैं ना, उसका सब लेखा जोखा अंदर है, और जो उनको चीज़ें चाहिए और चली अंदर जाती है, नहीं चाहिए हो बाहर निकलती है. लेकिन इसका परसेंटेज जब बढ़ने लगता है तब सिम्टम्स दिखने लगते हैं, जैसे बुखार है,
सर्दी है, एक दिन बारिश में भीगे कुछ ऐसा कुछ खास लगा नहीं, अगर आदमी फिट है मजबूत है तो, लेकिन लगातार 5-6 दिन बारिश में भीग रहा है, धूप में घूम रहा है, बारिश में घूम, तो डेफिनेटली इट इज गोइंग टू इम्पैक्ट ऑन हिज हेल्थ 101%. तो जिस एक लिमिट के पार हो जाने के बाद चीज़ें असर करना शुरू कर देती है. इसका मतलब क्या है, ये चीज़ भी हमारे हाथ में है, अगर फूड जो भी है जिस तरह से भी है, लेकिन कुछ छोटी छोटी चीज़ें अगर हमने ध्यान में रखे और उनको किया जाए तो डेफिनेटली वी कैन, जैसे हम वी ऑलवेज गेट दैट चिकन राइट. अभी हम सब लोगों को पता है इंजेक्शन बना बना के 25 से 30 दिन में वो बॉयलर 1.5 किलो का हो जाता है, 1.5 किलो का बना देते इन 25 to 30 डेज. आई एम वर्किंग ऑन दिस पर्टिकुलर थिंग्स या तो. और जो व्हाट वी कैन से दैट गाँवटी कुंबड़ी जिसको बोलते हैं, आई डोंट नो व्हाट वी से, जो अलग कलर की, वाइट नहीं होती, अलग कलर की होती, तो उनको बनने में छोटा ये रहता है, उनको बनने में इट्स टेक अराउंड 90 days to 100 days. इसलिए वो बिजनेस कोई करना नहीं चाहता है. इधर 30 days में 1.5 किलो का हो जाता है वो, 1 किलो का, या एग्जैक्टली. और वो 1 किलो का होने के लिए इट्स टेक 90 to 100 days, इट मीन्स 3 to 4 months. और यहाँ पे 1 महीने में धंधा चालू, लेकिन वी नेवर नो वॉट वी आर ईटिंग. इट मीन्स वॉट, हमें सबको पता है वो बनाने का प्रोसेस, अगर इफ वी सी ऑन यूट्यूब, मेरा पूरा यकीन है, आई डोंट नो आप खाते हो नहीं खाते हो, लेकिन खाना छोड़ देंगे इस तरह से दे आर रिएक्टिंग विद दैट, यू नो वो जो सब बनाते हैं उसके साथ इस तरह से बिहेव करते हैं उन सब चीज़ों के साथ. अभी हम लेके आ रहे हैं, खा भी रहे हैं, तो इसका मतलब क्या है, इट इज़ नॉट इम्पैक्टिंग ऑन अस. पहले तो हम 4 जन मिलके 1 किलो खाया, तो हमारे हिस्से में जो भी आया पूरे दिन भर में, तो पहले तो बहुत कम जाता है, लेकिन उसके पहले जो बनाने का हमारा प्रोसेस है उसमें हम उबालते हैं उसको, तो उबालने में जो गंदगी है ना ऑलमोस्ट 90% निकल जाती है. तो वहाँ पे एक परसेंट तक, जैसे मैंने बोला ना, समवेयर वी हैव टू टेक केयर. तो हम वो लेके आ रहे हैं, तो जो बॉइल हो रहा है ना उसको पहले डायरेक्टली ये करने से अच्छा है पहले ऐसा कुछ देर सिर्फ बॉइल करो, उसके बाद दोबारा वो बॉइल होगा जब हम सब बाकी प्रोसेस करेंगे तब, तो ऑटोमेटिकली ऑलमोस्ट 80 to 90% वो क्लियर हो जाता है, जो चीज़ें हमें नहीं चाहिए वो निकल जाती है उसके अंदर से. दैट इज़ इम्पोर्टेंट. फूड ऑल्सो विल सेम, उसके बहुत सारे ऐसे तरीके हैं जिसको हम घर पे जितना हो सके प्योरीफाई कर सकते हैं. देर आर सो मेनी थिंग्स राइट. तो ये पहले है, न्यूट्रिशन लेना है तो हमें वी हैव टू टेक केयर दैट. देर आर सो मेनी थिंग्स जो आप पढ़ सकते हो उसके अंदर है, जो उसके ऊपर मैं नहीं जाऊँगा, लेकिन किस तरह से हम फूड को लेना चाहिए हमें. कोई चीज़ें हमारे हाथ में डेफिनेटली नहीं है, जैसे मैंने बोला फार्मर के घर जाके भी बैठे तो भी अडल्ट्रेड ही आने वाली है, कोई उसको कुछ कर नहीं सकता राइट. वी विल गो टू द सेकंड वन. सेकंड पिलर इज मोस्ट इम्पॉर्टेंट, दैट इज रेस्ट एंड स्लीप. दैट इज इम्पॉर्टेंट, जो दूसरी चीज़ चाहिए. पहला जो अन्न हम ग्रहण कर रहे हैं, जैसा अन्न वैसा मन ऐसा बोला जाता है, तो दूसरी चीज़ हम ले रहे रेस्ट स्लीप, मतलब हम सो रहे या तो रेस्ट कर रहे, दैट इज़ इम्पॉर्टेंट. थोड़ा सा स्पिरिचुअलिटी में चला जाए तो जो सेंट मंडली है, संत मंडली है, वो स्लीप कम लेती है, रेस्ट ज़्यादा लेती है. वो सोते कम है, सुबह 4 बजे उठना उनका सोने का टाइम, 9, 10, 11 बजे जैसे भी है, लेकिन रेस्ट वो लेते हैं, दैट इज़ इन फॉर्म ऑफ मेडिटेशन, इन फॉर्म ऑफ जस्ट लीव द बॉडी अलोन राइट. किस तरह से मिनिमम थॉट क्रिएट किए जाए, तो देयर इज अ प्रोसेस फॉर दैट. तो दे आर टेकिंग रेस्ट, वी आर टेकिंग स्लीप. तो एज अ कॉमन पर्सन वी नीड एटलीस्ट 7 to 8 hours स्लीप मिनिमम. स्लीप जरूरी है, बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, वी हैव टू कॉन्सेंट्रेट ऑन दैट. अभी ये कुछ लोगों के मामले में बहुत ज़्यादा भी हो जाती है, मतलब दिन भर सोते ही रहते हैं, तो वो भी उनके लाइफ पे इम्पैक्ट करती है नेगेटिव. लेकिन इनफ अगर कोई भी चीज़ ली जाए तो डेफिनेटली पॉजिटिव आपको रिस्पांस देने वाली है, आउटपुट देने वाली है. यहाँ पे हमें बहुत ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए, बिकॉज रिकवरी टाइम इसको बोला जाता है. जो हम दिन भर कोई भी काम कर रहे हैं, आप दिन भर बैठे भी हो किधर, स्टिल यू आर नॉट रिलैक्स्ड, यू आर नॉट यू नो टेकिंग रेस्ट, यू आर नॉट स्लीपिंग. इट मीन्स वॉट, यूर बॉडी इज वर्किंग समवेयर. आपको ऐसा लग रहा है, मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं बैठा तो हूँ दिन भर, तो उसमें रेस्ट लेने की अभी क्या जरूरत है. दिन भर you are not taking rest, it means somewhere you are involving with something, it means your jo internal puri cheeze hai wo involve hai wo cheezon ke sath directly or indirectly. It means what,
कि आपको रेस्ट नहीं मिल रहा है. सो स्लीप इज इम्पॉर्टेंट. मिनिमम 8 to 9 आवर्स स्लीप लेना बहुत जरूरी है. इट्स सो इम्पॉर्टेंट. दैट इज सो इम्पॉर्टेंट, राइट? वी विल गो टू द नेक्स्ट वन. दैट इज वॉट सो इम्पॉर्टेंट इज एक्सरसाइज एंड योगा. वी ऑलवेज डू. एक्चुअली जैसे एज आई सेड दैट व्हाट आई एम एक्सपीरियंसिंग आई एम गोइंग टू डिस्कस विथ यू ऑल. ये चीज़ के ऊपर आया हूँ तो लेट मी एक्सप्लेन माय रूटीन. हाउ आई चेंज माय सेल्फ एट लेवल जहाँ पे जैसे बोलते हैं प्रिकॉशन इज बेटर देन क्योर. तो ऐसी चीज़ें मेरे सामने कुछ आ गई जस्ट कुछ सालों पहले जिनके कारण मैंने बोला यार क्यों ऐसी राह देखे कि भाई कि कोई आए और मुझे समझाए कि भाई यू शुड टेक केयर ऑफ योर हेल्थ या डॉक्टर के पास जाओ एंड देन डॉक्टर विल से दैट यू शुड डू एटलीस्ट दैट टू यू नो बी हेल्दी. तो क्यों ना हम पहले से ही कुछ ऐसी चीज़ें किया जाए. तो मैं कहीं एक इसी तरह सेशन में गया था. सो बोला यार ऐसे हेल्दी सेशन में आया हूँ जहाँ पे कुछ हो रहा है, बेटर हो रहा है, मेरी हेल्थ के लिए कुछ बेटर बना रहे हैं और बता रहे हैं कि आई शुड बी हेल्दी फॉर जो भी आज से आगे लाइफ में जीने वाला हूँ. तो उसमें अगर मुझे हेल्दी होना है तो क्या करना पड़ेगा. तो अगर मैं सुन के सिर्फ जा रहा हूँ तो नहीं चलेगा. आई शुड टेक सम प्लेज और सम यू नो रिजोल्यूशन राइट हेयर. सो आई टेक दैट रिजोल्यूशन. मुझे बहुत टाइम से मुझे नॉनवेज बहुत पसंद था, हद से ज़्यादा. तो मैं बोला चलो यार बहुत दिनों की मेरी तमन्ना है. सो आई क्विट नॉनवेज लाइक चिकन और मटन. सबसे बड़ी तकलीफ क्या है व्हेन वी टेक रिजोल्यूशन फॉर समथिंग. स्टूडेंट्स के लिए मैं बताता हूँ जो न्यू ईयर रिजोल्यूशन स्टूडेंट्स करते हैं वहाँ क्या गलतियाँ होती है. यहाँ पे भी हम भी कोई रिजोल्यूशन लेते हैं कि भाई अभी वो कल से नहीं करना है. तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम कहाँ हो जाता है. ऑन द नेक्स्ट डे वी वॉन्ट टू लीव इट. सबसे बड़ा प्रॉब्लम हम ये सोच रहे जो 15, 20, 25, 50 सालों से हम करते आ रहे हैं. हम सोच रहे कि कल से कल छोड़ दो और फिर वो क्विट हो जाए, मेरे लाइफ में कभी आने जाए. एक दिन दो दिन तीन दिन आप मैच्योर हो, समझदार हो तो ज़्यादा से ज़्यादा 15-20 दिन तक रोक पाओगे. उसके बाद ऐसे टूट पड़ोगे उन्हीं चीज़ों के ऊपर जो आप कभी ज़िंदगी में कंट्रोल नहीं कर पाओगे, कभी भी नहीं. ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है. तो मैंने भी ये सुनी थी, सीखी थी चीज़ें. बोला नहीं, मैं इतना क्रेजी बंदा हूँ चिकन और मटन का, मैं डायरेक्टली अगर ये सब नॉनवेज छोड़ दूँ तो बैंड तो बजने वाला है और मैं कभी ज़िंदगी में छोड़ नहीं पाऊँगा. व्हाट शुड आई डू देन. तो एक इसी तरह सोच रहा था कुछ दिन एंड देन वहाँ पे वो सेशन चालू था मेरा 10 दिन का. तो वहीं पे नहीं, कुछ तो करना है, कुछ तो करना है. देन आई डिसाइडेड मैं सिर्फ चिकन और मटन छोड़ दूंगा. सूखा मच्छी जिसको बोलते हैं विनो एंड ऑमलेट, अंडा, एग्स, वो खाऊंगा मैं फिलहाल. टाइम रखा कब तक, बोला अगले 6 महीना चिकन और ये छोड़ दूंगा. अगले मतलब इन दोनों चीज़ों की याद आई तो उनके ऊपर निकालने का. यू शुड हैव सब्स्टिट्यूट समथिंग. लाइक आपको चाय छोड़ना है ना, तो मैं क्या करता हूँ, मुझे अभी चाय की बहुत तलब आई है, मुझे पीना ही है, आई एम क्रेजी अबाउट चाय. तो मैं क्या करता हूँ, जाता हूँ 3 ग्लास की प्यास लगी है ना 2 ग्लास की, तो मैं 3 ग्लास पी के आता हूँ. तो ओवरडोज हो जाता है ना, तो ख्याल दिमाग से निकल जाता है, नहीं यार बहुत अभी पेट फूक गया है, पूरा फूल गया है, अभी चाय नहीं पीनी है, बाद में देखते, निकल गया, टल गया. या तो जूस पियो, 5 रुपए का नींबू जूस मिलता है, 2 ग्लास पी लो, चाय की याद नहीं आएगी. ऑटोमेटिक व्हाट आई डू विथ माई सेल्फ. तो 2 टाइम अगर पीना है शाम और सुबह तो बीच में आए या तो ये चीज़ें मैं करता हूँ मेरे साथ. एज आई सेड 6 महीने के बाद जो एग है वो मैंने छोड़ दिया, सूखा मच्छी चालू रखा. फिर अगले 1 महीने बाद ना मुझे अंदर से ही ऐसा लगने लगा, नहीं यार अभी बस हो गया, कंटला आया, अभी नहीं करने का, सूखा मच्छी भी छूट गया ऑटोमेटिकली. मैं आगे आने वाला हूँ. जो ये 3 पिलर मैंने बताया ना, दैट इज सो इंपॉर्टेंट. फर्स्ट इज फूड, सेकेंड इज स्लीप एंड रेस्ट, थर्ड इज एक्सरसाइज एंड योगा. ये 3 पिलर है अगर आपको हेल्दी रहना है तो. सोचो कुछ भी बाहर दुनियादारी कुछ भी हम सोचते हैं, लेकिन ये 3 चीज़ों के ऊपर अगर हम अच्छे से ध्यान दें तो हेल्थ को कुछ नहीं होने वाला है, कभी भी नहीं कुछ होने वाला है. बिकॉज एक्सरसाइज क्या है पता है, जो फूड मैंने बताई थी हम अडल्ट्रेटेड फूड खा रहे हैं डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, चाहे नाच अनजाने में जाने अनजाने में वो रोज हो रहा है. ये चीज़ें हैं ना, हाँ, डिटॉक्सीफाई करने में हेल्प करती है आपको बहुत ज़्यादा. रिसर्च बताया था कि मिनिमम 25 से 30 मिनट योगा करो या एक्सरसाइज करो, व्हाटएवर, मिनिमम WHO के अनुसार 8000 स्टेप्स चलो रोज, दैट इज इनफ
मिनिमम 8000 स्टेप, घर पे चलो किधर भी चलो, लेकिन इट शुड बी यू नो ये 8000 स्टेप कंप्लीट होनी चाहिए. तो देर आर सो मेनी रिसर्चेस दैट सेज सो, और इट इज सो सिंपल थिंग्स. अभी मुझे पता नहीं लगता है कि 8000 कदम चलने में, इट इज हमें 8000 अमाउंट बड़ी लगती है, लेकिन मैं आपको बताऊं यहाँ से मैं चल के उस अपना रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर दो पर जाता हूँ तो कम से कम 1000 स्टेप्स हो जाते हैं, तो आने जाने में मेरा 2000 स्टेप तो ऐसे ही हो गया. तो इट इज नॉट बिग थिंग, लेकिन यार 8000 कौन चलेगा. दैट इज व्हाट आवर मेंटल प्रिपरेशन, या एग्जैक्टली वी मेंटली पैरालाइज्ड. बोलो ना मैंने वो मेंटल जो इलनेस है, 90% इलनेस देर आर मेंटल, और जो हम करना चाहते हैं अच्छा उसमें भी ये मेंटल चीजें बहुत ज्यादा हमें डिस्ट्रक्ट करती है. या सो फर्स्ट थिंग एज आई सेड, एक्सरसाइज तो मेरा बहुत सालों से चल रहा है. व्हेन आई वाज इन 14th क्लास, यसवाई में था, व्हेन आई वाज इन 14th क्लास, व्हाई आई एम टेलिंग यू दिस इज व्हाट आई डिड एंड आई कम आउट ऑफ, ऊपर वाले की दुआ बोलो या मेरे मम्मी पापा के संस्कार बोलो, वो बीड़ी तंबाकू ये सब चीज़ें, मतलब सुपारी भी कभी खाने की हमें आदत अलग ही नहीं, कभी भी नहीं, क्योंकि हमारे जो मम्मी पापा है उन्होंने हमारे वजह से सैक्रिफाइस किया, तो ये हमेशा लगता है कि यार उनको कुछ ऐसा लगे बुरा वो काम मैं क्यों करूँ. दैट इज़ व्हाट ऑलवेज कम्स थॉट इन माय माइंड, बिकॉज माय ऑल फ्रेंड्स आर वेल नोन ड्रंकर, राइट. तो उनके साथ बैठता हूँ, खाता पीता हूँ, मजा करता हूँ, एंजॉय करता हूँ, लेकिन वो चीज़ों के ऊपर कभी ध्यान ही नहीं जाता है, बिकॉज आई मेंटली नाउ प्रिपेयर फॉर दैट थिंग्स. एक्सरसाइज हाउ आई शेड्यूल माई सेल्फ, ये नॉनवेज तो बोला मैंने, नॉनवेज पूरी तरह छोड़ दिया है, 3 साल हो गए, मतलब टोटली आई क्विट इट. ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, आपको सजेस्ट कर रहा हूँ कि यू हैव टू क्विट इट आउट, देन हाउ आई केम आउट विथ, मुझे ऐसा लगा दैट आई हैव टू लीव नाउ दिस थिंग्स, बहुत हो गया अभी 25-30 साल मैंने खा लिया, दैट इज नाउ लेट इट बी. तो आ गया मन में, कर लिया. व्हेन आई वाज इन एसवाई बीकॉम 14th स्टैंडर्ड, वहाँ से मैंने क्विट किया, चालू किया मेरा एक्सरसाइज. ये जो मेरे बाल देख रहे हो ना, वो वहाँ से शुरू हो गए. मुझे फीवर था, आई डोंट नो व्हाट, और मैं वो क्या बोलते हैं डेंगू या मलेरिया कुछ हुआ था, और मैं बेडशीट पे लेटा हुआ रहता था ना, तो सुबह उठता था तो पिल्लों पे मेरे बाल दिखते थे मुझे वहाँ. और उसके बाद मैंने ध्यान नहीं दिया, आई स्टार्ट यू नो वर्किंग एंड आई स्टार्ट क्लासेस जाना, कॉलेज जाना, तो आई नेवर थिंक ऑन इट. एंड देन धीरे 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 वो चीज़ें ज़्यादा होती गई, बट इट्स डजेंट मैटर, नहीं तो अभी तो साफ हो जाती, लेकिन मैंने कुछ लेवल पे ये कर दिया. सो दैट इज़ वन थिंग, वहाँ से एक्सरसाइज मेरा चालू होगा, लेकिन वहाँ एक्सरसाइज मेरा ऐसा चालू होता था, आज किया 3 दिन बाद दूसरा, 4 दिन बाद तीसरा, कभी याद आए तब किया, तो किया नहीं तो तेल लेने गया, इस तरह का एक हैबिट था. अभी कम से कम मुझे 7 से 8 साल हो गए, रेगुलरली एवरी डे इन मॉर्निंग 40 to 45 minutes आई यू नो डू एक्सरसाइज एवरी डे, कभी भी ऐसा नहीं हुआ संडे आई टेक रेस्ट. रिसर्च ये बताता है कि मिनिमम 150 minutes अ वीक एक्सरसाइज होना चाहिए, 150 minutes अ वीक, 7 days में 150 minutes, तो मेरा तो उससे बहुत ज़्यादा हो जाता है, लेकिन उस तरह से ये पढ़ रहा हूँ और वो कैसे इम्पैक्ट करती है वो, ये करके मैं आगे बढ़ता जा रहा हूँ, बढ़ता जाऊँगा. एंड सबसे इम्पोर्टेंट बात, मोस्ट इम्पोर्टेंट इज, you know I go inside, I feel that it's really working on me, that is so important, because koi cheeze aapke upar kaam karegi mere upar nahi, ye sab ke liye equal hai aisa nahi hai. Main kisi pehlwan ko bolu ki bhai tu vegetarian ho jaye to wo kabhi manega nahi, aur uska guru bhi kabhi manega nahi, unko 2 2 kilo 3 3 kilo chicken khana padta hai din bhar mein, right? To unko main bata nahi sakta, lekin everybody unka bhi ek discipline hai, उनका भी एक अलग डिसिप्लिन है टू मेंटेन हेल्थ, बिकॉज हमारे से ज़्यादा उनके लिए हेल्थ इंपॉर्टेंट है, राइट. सो आई स्टार्टेड एक्सरसाइजिंग. अभी राइट नाउ व्हाट आई एम डूइंग इज फ्रॉम मेनी अराउंड 10 to 15 months मैंने कुछ चीज़ें ऐड कर दी है, जैसे इंटरनल स्ट्रेंथ को मजबूत करना है तो आई गेट अप अर्ली इन द मॉर्निंग, एक्सरसाइज हो जाता है, उसके बाद आई टेक अ टी, उसके बाद कम से कम 2 मुट्ठी मतलब 50 से 60 ग्राम सोक्ड व्हाट वी कैन से चना, हाँ वो मैं खाता हूँ एवरी डे, कम से कम 2 मुट्ठी मतलब 50 to 60 ग्राम. देन 1 केला ट्वाइस, जैसे आज ट्यूसडे एंड थर्सडे आई टेक करेला जूस ट्वाइस अ वीक.
दैट इज़ ये मेरा ब्रेकफास्ट है, मतलब इस तरह का मेरा शेड्यूल मैंने तैयार किया है पिछले 8-10 महीनों से, कंटिन्यूस ये सब चीज़ें कर रहा हूँ, एंड देन आई एम फीलिंग रियली यू नो स्ट्रांग विद इन रियली. वो मैं एक्सरसाइज भी डेली करता हूँ, आज तक कभी जिम नहीं गया हूँ, बिकॉज मैं ये मेरा ये पर्सनली मानना है कि अगर मुझे डोले शोले बनाने तो आई शुड गो टू द जिम. अच्छा मैं घर पे ही एक्सरसाइज आज तक करता आ रहा हूँ, कभी भी जिम नहीं गया हूँ, तो पूरा मेरा फोकस ये होता है हाउ इंटरनली आई कैन यू नो बी हेल्दी एंड स्ट्रांग. मेरा पूरा फोकस वहाँ होता है, दैट इज सो इम्पॉर्टेंट, राइट. या इसके पहले जैसे मैंने बोला आपको, थोड़ा सा स्टडी कर रहा था तो मुझे 3 टाइप की कैटेगरी लोगों की मिली जो आज अपने हेल्थ का यू नो टेकिंग केयर ऑफ देयर हेल्थ. There are 3 category of people they are taking care of. First category is called, you know, I can say that chain smoker. Bidi, tambaku, cigarette, daru, gutkha, supari, everything. They are taking everything to taking care of their health. Matlab they are taking care of health with this tonic or what we can say that tablets or food. Ye unka food hai. हम सब लोगों ने देखा है, और मेरे बहुत सारे ऐसे फ्रेंड हैं जिनको हम ज्ञान बांटने की कोशिश करते हैं लेकिन उल्टा वो ज्ञान हमारे ऊपर आके खड़ा हो जाता है, बिकॉज उनके अंदर चली गई एक बार तो वो इतने बड़े ज्ञानी हो जाते हैं कि मैं उनके सामने कुछ नहीं हो पाता. तो जब हम लोगों को देखते हैं आइट साइड में, वो एक टाइम का खाना छोड़ देंगे, दे आर रेडी टू यू नो स्किप देयर लंच डिनर, बट दे आर नॉट रेडी टू स्किप देयर सिगरेट वन टाइम. They are not ready to skip their, you know, that drink for one time at least. सुबह लेता है, दोपहर शाम को, भाई शाम का तो छोड़ दे एक दिन के लिए, तू खाना मत खिला मुझे लेकिन ये लेने दे. इट मीन्स मुझे ये बताना पड़ता है कि ये उनका खाना हो गया. तो दे आर टेकिंग केयर ऑफ देयर हेल्थ लाइक दैट वे. तो वो भी एक हेल्थ का टेकिंग केयर ही होता है उनके लिए. ओ हाँ, एक्चुअली दैट इज लाइव एग्जाम्पल विथ मी. माई वन ऑफ माई फ्रेंड यू नो डायग्नोस विथ टीबी. या बहुत दारू पीने का, सिगरेट पीने का, सब कुछ, सब थक गए, हम भी थक गए उसको बोल बोल के. बीबी तो हमेशा, अभी ऐसे आदमी के साथ झगड़ा तो रोज़ होना है. वो बेचारी रोज़ डांटती थी, ये भी उसके ऊपर डांटता था. सुबह ये फ्रेश हो गया तो नॉर्मल, मतलब ऐसा कुछ बुरा आदमी नहीं है, लेकिन नॉर्मल. रात को फिर शिवाजी महाराज बन जाता, तलवार निकाल के सब जैसे, हाँ जैसे अंदर गया. ये डायग्नोस विद टीबी बिकॉज अति हो गया ना, मैंने बोला एक लिमिट के बाहर गया ना तो कुछ ना कुछ चीज़ें उखड़ के बाहर आने वाली है. अंदर वाली मशीनें ना काम करना बंद देती है, वो टीबी वाली चीज़ों जो जिसको इम्यून सिस्टम बोलते हैं वो काम करना बंद कर दिया, ये चीज़ें बाहर आने लगी. जैसे ये हो गया, डॉक्टर के पास गया, ज़्यादा हो गया. डॉक्टर ने बोला भाई क्या क्या करता है चीज़ें वो मुझे बता, लिस्ट निकाली. सब करता है, ड्रग्स लेता है, ये करता है, गांजा चीज़ें सब कुछ. बोला कल के कल अगर ये चीज़ें नहीं छोड़ी तो परसों तो मर सकता है. सीधी बात बोल दी डॉक्टर, कल के कल ये सब चीज़ें अगर नहीं छोड़िया और दवाई मैं दे रहा हूँ अगले 9 महीने तक चालू नहीं रखी कंटिन्यूस 3 टाइम तो कभी भी मर सकता है तू, मतलब कल भी. इतनी गंदी और बेकार तेरी स्ट्रक्चर पूरा हो गया, सो बाहर से सिर्फ दिख रहा है और पूरा ऐसा हो गया था. अभी मृत्यु का भय किसको नहीं, और जीने का लालच किसको नहीं, उसको भी जीने का लालच था ही था. दूसरे दिन से उसने छोड़ दिया, यू कांट बिलीव. 6 महीने में मैंने उसमें अंदर ट्रांसफॉर्मेशन देखा, एकदम मस्त हेल्दी हो गया था. मेरे ख्याल से 50-60 के वेट में आया था, वो कम से कम 70-80 किलो हो गया 6 महीने में, इतना मजबूत हो गया. आई कांट बिलीव दैट कि वो फ्रेंड ने मेरे बताया कि यार सच में उसने दारू भी सब कुछ छोड़ दिया. बोला यार छोड़ यार, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है. हम थक गए बोल बोल के, बचपन से पी रहे 13-12 साल की उम्र से, अभी कैसे अचानक जो. अरे नहीं, ही डायग्नोस विद टीवी. और डॉक्टर ने बहुत डराया, एंड देन ही हाँ बोला ट्रांसफॉर्मेशन तो उसमें दिख रहा है, ये बात तो सही है. इसको पूछा बैठ के, बोला हाँ आनंद भाई सब छोड़ा है यार, इसकी वजह से तो ये जिंदा देख रहा हूँ. जो डॉक्टर ने बोलेगा बोला था कल भी मर सकता है तू. सो वॉट दैट स्ट्रेंथ आर देयर इन साइड, मतलब इतनी अल्टीमेट स्टेज पे गए वो आदमी भी, आदमी रिटर्न आके नेक्स्ट डे सुधर सकता है. देर आर पॉसिबिलिटीज, और ये मैं रियल एक्सपीरियंस आपके सामने रख रहा हूँ. तो 3 कैटेगरी मैंने जैसे बताया ना, पहला कैटेगरी है जो इस तरह से अपने ये सब खा पी के, तंबाकू मिला, और इनका कोई एक लेवल जाने के बाद 5-6 महीना इन्होंने ये खाना शुरू कर दिया, इसके बाद उनका ब्रांड भी कुछ रहता नहीं है, उनका माइंड हाँ बस
जो मिला तंबाकू का हो, दारू का हो, गुटखे का हो, जो ब्रांड मिला दे दे भाई, अभी रहा नहीं जाता. मतलब एक टाइम पे थिंग्स टेकन ओवर ऑफ हिम, चीजें उसके ऊपर हावी होने लगती है. सो इस टाइप से ये लोग कैटेगरी पहली है. दूसरी है जंक फूड लवर. जंक फूड और फास्ट फूड इनका भी सेम है. इनका रेशियो कैसा है? 85-15. 85% फूड जो ये महीने भर में लेते हैं वो आउटसाइड होता है, और आउटसाइड में भी ज़्यादा जंक फूड, चाइनीज़ बोलो, ये बोलो, वो बोलो, ऐसा बोलो पूरा. 15% घर का ये खाते हैं, ओनली 15%. वो भी क्यों? अगर बीबी है तो गालियाँ देती है, तुम्हारे वजह से रोज बच जाता है रात का. मम्मी है, मम्मी के डांट की वजह से, पापा के डांट की वजह से बच्चे बोलते हैं आप कभी खाना हमारे साथ खाते नहीं, जो भी ऐसे कुछ कारणों की वजह से जबरदस्ती खाते हैं, वो भी 15%. 85% इनका, उनको कुछ भी बताओ कोई असर नहीं, कोई असर नहीं. ये रोजमर्रा की जिंदगी वाले लोग हैं एवरीडे, और उनको चाहिए, मतलब चाहिए. वो कुछ भी छोड़ेंगे तो 3 टाइम घर पे मत खा, आई एम रेडी. 1 टाइम मुझे बाहर का दे दे चाइनीज, बस 3 टाइम का वहां का मैंने छोड़ दिया, दे आर रेडी, राइट. दूसरे लोग इस तरह से. और बुरी बात ये मुझे लगती है ना कि इसमें ना 99% लोग हमारे यंगस्टर्स हैं, 13 साल की उम्र से लेकर 40 साल की उम्र तक के लोग, 35-40 की उम्र के. और ये मैं क्यों बता रहा हूँ, मैं कॉलेज जा रहा हूँ ना, कॉलेज के बाहर, हर कॉलेज और स्कूल के बाहर कुछ नहीं रहेगा लेकिन चाइनीज भेल, वो चाइनीज भजिया, चाइनीज अंडा राइस वगैरह, कुछ ऐसे वाले लोग रहेंगे ही रहेंगे. और ये भी मैंने देखा है, अब कम से कम 200-250 स्कूल और कॉलेज घूम चुका हूँ ये सब चीज़ों में, और बाहर खड़ा रह के देखता हूँ ना, जूस वाला खड़ा है, मस्त सब टाइप के जूस लिया, 2 लोग वहाँ खड़े हैं और इधर 25 लोग खड़े हैं पूरा ये बना के, चाइनीज भेल वाले के पास 10 रुपये में भर भर के, पेट भी भरता है, मज़ा भी आता है. हाँ, मज़े किसको चाहिए, इसको. तो ये सबसे दुविधा वाली बात है मेरे लिए, मतलब बहुत खाती है. बोला यार इनके आगे की लाइफ किस तरह से रिस्पॉन्ड करेगी. चाइनीज में एक आइटम रहता है, इट्स कॉल्ड अजिनोमोटो, राइट. वो बहुत बेकार रहता है. उसके ऊपर रिसर्च भी हुआ है, क्योंकि मैं उसके ऊपर स्टडी थोड़ा सा करता हूँ, बच्चों के दिमाग क्यों ऐसे भ्रष्ट होते जा रहे दिनों दिन. तो एक रिसर्च हुआ 10 बच्चों के ऊपर, 5 बच्चों को बिल्कुल दिया नहीं था बाहर का कुछ भी, सिर्फ अच्छा और पौष्टिक खाना, और 5 बच्चों को ऐसा दिया, ये रोज के रोज बोलो ये चाहिए वो चाहिए बाहर के खाने, और खास करके जिसमें अजिनोमोटो हो. 20 दिन शायद या 20 या 25 दिन के बाद सर्वे कंप्लीट होने के बाद, यू कांट बिलीव, वो जो बच्चे थे ना, और सब बच्चे कौन से कैटेगरी थे, कैटेगरी के थे, हु आर गेटिंग 95% and above, मतलब इंटेलेक्चुअली वेरी क्लियर गाइज. इस तरह के लोगों को, स्टूडेंट्स को लिया था, और जब सर्वे हुआ कंप्लीट और उनको पेपर दिया गया, उनकी जो ये थी ना, कम से कम 25-30% इन 20 दिन में ग्रोथ नीचे आ गई थी. लिखने में धीमे हो गए थे, पूरे डल, काम करने में डल, सब चीज़ों में डलनेस आ गया था उनमें. मतलब पूरा 95 का आप सोच सकते हो, 25% डायरेक्टली 20 दिन में वो पीछे आ गए. इतना इम्पैक्ट करता है 20 दिन में. आप सोचो कितनी देर लोग खाते रहते हैं, कितने दिनों से खाते आते हैं, किस तरह से ये माइंड चलेगा. कॉन्सेंट्रेशन पावर सबसे बड़ी दुविधा पालकों की, सर ध्यान ही नहीं लगता इसका एक चीज के ऊपर, एक चीज, अरे क्यों चंचल हो गया उसका माइंड पूरा इन चीजों के कारण, कंट्रोल छूट गया है. जैसे एक बैल को 10 रस्सियां लगाई है, तो 10 रस्सियों में एक बार खींची तो थम जाता है, लेकिन किसी ने एक रस्सी काट दी तो यार थोड़ा सा स्ट्रेंथ कम हो गई, दूसरी काट दी और कम, तीसरी काट दी, बीच में एक ही रह गई, तो वो तो रुकेगा ही नहीं, वो तो दौड़ता ही जाएगा. सेम वैसा हो रहा है, हमारा जो कंट्रोल है ना माइंड बॉडी एंड ब्रेन का, ये इन चीज़ों की वजह से टूटता जा रहा है, ब्रेक हो रहा है, और जिसके कारण हम अपने ही कंट्रोल में नहीं रह रहे. और सबसे बड़ी मुसीबत ये है कि इसमें बच्चे इन्वॉल्व हैं सबसे ज़्यादा. आप देखा इसमें कोई हमारे जैसे लोग ज़्यादा इस चीज़ों के ऊपर नहीं जाते हैं, जो 40+ है, इन सब चीज़ों में ज़्यादा नहीं इन्वॉल्व होते हैं कभी कभार. एग्जैक्टली यहाँ पे इन्वॉल्वमेंट नहीं है, क्या है, बिल्कुल नहीं है. और समझाने जाए भी मम्मी पापा बाहर का कोई, तो दे आर नॉट टेकिंग इन उस तरह से. जब तक सामने कुछ चीज़ें आती नहीं है तब तक नहीं होगा, राइट. आगे बढ़ते हैं. या हाँ, 2 कैटेगरी मैंने बताई. तीसरी कैटेगरी, जैसे पहली कैटेगरी बताई, जो व्हाट वी कैन से दैट चेन स्मोकर है, जंक फूडर है, जो दे आर क्रेजी अबाउट जंक फूड एंड ऑल. तीसरी कैटेगरी है जो मैं बोलता हूँ ना, जो
सुदृढ़ लोग हैं, डिसिप्लिन लोग हैं, वी कैन से दैट दे आर टेकिंग होम फूड. होटल में भी गए तो अच्छा होटल देखेंगे जहाँ पे घर जैसा खाना मिलता हो, बाहर भी खाना है तो उस तरह से लोग दे आर टेकिंग यू नो मील्स एंड ऑल. पीना है तो चाय की जगह जूस पियेंगे, उसके ऊपर दे आर टेकिंग केयर ऑफ देमसेल्फ इनफ. लेकिन स्टिल मैं बोलता हूँ वो भी फिर भी उसके बावजूद भी दे आर नॉट यू नो 100% क्या, दे आर स्टिल नॉट 50% सिक्योर. या हेल्थ के ऊपर काम कर रहे हैं ऐसा मैं 50% भी नहीं बोलूंगा. ये सब होने के बावजूद भी इसका कारण क्या है पता है? ये एक दिन होता है, दो दिन होता है, तीन दिन होता है, चार दिन होता है, कंटिन्यूअस नहीं हो पाता, कंसिस्टेंट नहीं. डिसिप्लिन दैट इज सो इम्पॉर्टेंट एज आई सेड फोर. जैसे मैंने तीन कैटेगरी जो हेल्थ को डायरेक्टली बहुत इम्पैक्ट करती है, फूड, स्लीप एंड एक्सरसाइज, वो डायरेक्टली इम्पैक्ट करने वाली है. लेकिन इनडायरेक्ट इम्पैक्ट करते हैं ना वो है डिसिप्लिन. एक्सरसाइज रोज कर रहे हैं हम लोग, दैट इज इन डिसिप्लिन. लेकिन जैसे मैं शुरुआत में था, दो दिन किया और इतना किया यार नहीं है अभी एक्सरसाइज. वी आर ऑलवेज एक्साइटेड व्हेन वी आर डूइंग न्यू थिंग्स. कितना 5,000 भरा है साल का और पहले जा रहा हूँ, एक हफ्ता इतना करता है कि अगला हफ्ता उठता ही नहीं है. ये दुख रहा है, वो दिख रहा है, ऐसा होता है. देर इज अ प्रोसेस. वी शुड गो टू द यू नो इन अ डिसिप्लिन. सो दैट इज सो इम्पॉर्टेंट. पहले आपको लगता है कि आई कैन डू इट 25 मिनट, 15 मिनट ही कीजिए तो एक लालसा बच जाती है कि यार कल मैंने 10 मिनट कम किया है. इट मीन्स कल के लिए यू आर रेडी ऑलरेडी, 10 मिनट कम किया है कल मैंने. तो इस तरह से एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, वी शुड हैव टू मेक आर डिसिप्लिन फर्स्ट. इट मीन्स जैसे मैंने बताया सुबह का, मैंने मेरा पहले डिसिप्लिन क्रिएट किया कि सुबह उठूंगा, पहले एक्सरसाइज होगा, देन मेरा मेडिटेशन होगा, देन आई विल टेक दैट मील्स जो मेरा ब्रेकफास्ट है, जैसे मैंने बोला सोक्ड ये चना है वगैरह वगैरह है. तो उस तरह से मैंने पहला मेला डिसिप्लिन बनाया एंड देन आई एम गोइंग थ्रू इट. दैट इज इंपॉर्टेंट. नहीं तो एक दिन खाया तीसरे दिन नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए. तो डिसिप्लिन इज सो इंपॉर्टेंट. एक्सरसाइज कर रहे हो, एक घंटा मत करो. कोई बोला है 25 मिनट, इसलिए 25 मिनट भी मत करो, 10 मिनट करो. योगा 10 मिनट करो, मेडिटेशन 5 मिनट भी करो, इनफ. बट शुरुआत करो, जस्ट बी रिलैक्स एंड डू इट. और एक दिन सबसे इंपॉर्टेंट बात उसके आगे की, दैट इज कॉल्ड हैबिट. एक दिन आप हैबिचुअल बन जाओगे, आदत बन जाएगी एक दिन, एंड देन ऑटोमेटिकली थिंग्स विल स्टार्ट हैपनिंग. अभी बिलीव मी, दैट इज आई एम टेलिंग ऑन माई ओन एक्सपीरियंस. आज कभी भी मुझे कोई उठाने के लिए नहीं लगता है, कभी कोई ये नहीं बोलता है मुझे कि भाई आज एक्सरसाइज नहीं किया. कभी उल्टा बोलते हैं क्या, रोज उठ के वही फिर चालू हो जाता है एक्सरसाइज ये करना. बहुत सारे मेरे चाचा जी वगैरह भी हैं, तू यार डेली एक्सरसाइज करता है, हमें तो दिन में दो बार भी नहीं होता. संडे को चाहता हूँ छुट्टी है आज करके जरा दौड़ के आऊँगा, कर नहीं पाता हूँ. तू कैसा कर पाता है? बोले इट इज़ नॉट समथिंग लाइक यू नो कि मैं कहीं और ग्रह से आया हूँ या ऐसा. इट इज़ ऑल अबाउट हैबिट. आप एक दिन में सब कुछ करना चाहते हो हफ्ते भर का, इट इज़ नॉट लाइक दैट. एक दिन में एक दिन का भी मत करो, 10-15 मिनट ही करो, आपका दिल खुश हो जाएगा. दैट इज इंपॉर्टेंट. अंदर का माहौल जो है खुशनुमा हो जाए ना, तो आपको अगले दिन भी मजा आएगा. वो एंजॉयमेंट भरा माहौल क्रिएट करना है सबसे पहले, दैट इज इंपॉर्टेंट. तो तभी आप हैबिचुअल बन जाओगे. बहुत सारी चीजें एक ही टाइम पे करने जाओगे ना तो हैबिट्स नहीं बनती रहेगी. एक टाइम कर पाओगे, 8,000 स्टेप्स चलना है मैंने बोला, इसलिए स्टार्ट भी किया. दो दिन चलोगे, तीसरे दिन हाँ दो दिन तो चला ना, 16,000 हो गया, अभी जरा दो दिन आराम करते हैं उसके बाद चले जाएंगे. ऐसा नहीं होता है. पहले दिन 3,000 जाओ, 1,500 ऐसे चला, जैसे मैंने बोला स्टेशन तक गया फिर आया 2,000, तो ऐसे ही हो गया. तो एक सुकून तो रहता है, चलो यार अगले दिन 500 बढ़ाता हूँ. दैट इज सो इम्पोर्टेंट. ये हेल्थ है ना हेल्थ, उसमें कोई चीज़ें अल्टीमेट लेवल पर नहीं होती है, बिगिनिंग लेवल पर होती है. यू हैव टू बिगन और उसको छोटे छोटे स्टेप बाय स्टेप लेवल पे धीरे धीरे करते जाना है. कहीं ये फीलिंग ही नहीं आनी चाहिए कि मैं मेरे रूटीन से कुछ अलग कर रहा हूँ. ये फीलिंग जहाँ आ गई, यार नहीं कुछ ज़्यादा ही मैं ये कर रहा हूँ, ये फीलिंग आ गई मतलब आपका माइंड नर्वस हो गया. अंदर से आवाज़ आ गई कि नहीं अभी कंटाला आया है. ये आवाज़ अगर अंदर से आ गया ना तो समझो कि आप रुकने वाले हो दो तीन दिन आगे के दो तीन दिन बाद. अभी मैं संडे को छुट्टी लेता हूँ एक्सरसाइज से, इसका मतलब मैं संडे को ही छुट्टी लेता हूँ ऐसे नहीं. कभी कभी ना बहुत जैसे ऐसे काम बढ़ गया थोड़ा, तो बहुत डीमोटिवेट लगता है, डलनेस लगता है, तो उस दिन ऐसा लगता है कि एक्सरसाइज नहीं करना चाहिए. बोलते नो प्रॉब्लम, मैं आज एक्सरसाइज नहीं करूँगा, संडे को करूँगा. तो मेरा मकसद क्या है, हफ्ते में एक छुट्टी लेना है, वो मैं कभी भी लेता हूँ मेरी तरह से. दैट इज़ व्हाट माय स्ट्रक्चर इज़ राइट.
And last but not the least, auto-suggestion. यहाँ पे आता है माइंड का वर्क. मैंने अभी तक जो भी बोला डिसिप्लिन है, ये तीन चीज़ें हैं ना, डिसिप्लिन, हैबिट्स एंड ऑटो सजेशन. ये डायरेक्टली आपको इम्पैक्ट नहीं करती हेल्थ को, लेकिन इनडायरेक्टली इसके अलावा कोई चारा ही नहीं है. आप सोचो, जैसे एक्सरसाइज करना है, जैसे मैंने आपको बताया, इफ देर इज नो डिसिप्लिन ना, आप थक जाओगे. दो दिन में, चार दिन में, पाँच दिन में, यू विल बी बोर्ड. कभी ना कभी रुकना ही रुकना है. खाना घर का ही खाना है. ये एक ही दिन में स्टार्ट कर दिया और कभी जा ही नहीं रहे हो बाहर, ऐसा नहीं है. आपको बाहर का खाना अच्छा लगता है, आप, मैं बोलता हूँ, आप वो क्या बोलते हैं, चाइनीज भी खाते हो, हफ्ते में चार दिन खाते हो, डजंट मैटर. एक काम करो, एक दिन कम करो, तीन दिन रोज खाओ. अभी एक दिन मतलब एक ही दिन कम करना है, महीने भर तीन टाइम खाओ, मतलब आई मीन वीक में तीन बार खाओ, तो आपको एक सुकून होगा. मैं हफ्ते में चार टाइम खाता था, मतलब महीने का हो गया 12 टाइम. अभी एक दिन कम किया, मतलब 8 बार ही खाया, 4 बार कम खाया, क्या बात है. तो एक महीने में ये बड़ा अचीवमेंट नहीं है. सबसे इंपॉर्टेंट है स्मॉल स्टेप, स्मॉल स्टेप, स्मॉल स्टेप. क्या होता है, हम थकते भी नहीं हैं और इम्प्रूवमेंट भी आता जाता है. हम दौड़ना चाहते हैं, इमीडिएट वो चीज़ हासिल करना चाहते हैं, और बीच में क्योंकि दौड़ रहे हैं इसलिए थक जाते हैं, आदत नहीं है. लेकिन चलते रहे स्टेप बाय स्टेप, स्टेप बाय स्टेप, थकेंगे नहीं, वहाँ तक कभी पहुँचेंगे पता भी नहीं चलेगा. दैट इज़ व्हाट स्टेप बाय स्टेप अचीवमेंट. खास करके जब हेल्थ की बात आती है, तब वहाँ कोई भी चीज़ हम फास्टेस्ट लेवल पे नहीं कर सकते. दैट इज़ नॉट सक्सेस. और कोई गोल है लाइफ का, चीज़ें, चीज़ नहीं है कि वो फास्टेस्ट दौड़ा तो जल्दी हासिल हो जाएगी. इसमें ऐसा नहीं होता है. यहाँ पे काम एंड कंपोज एंड रिलैक्स दिमाग के साथ, मन के साथ काम करना होता है. दैट इज़ इम्पॉर्टेंट, राइट. ऑटो सजेशन इज़ वॉट. यहाँ पे मैंने कैसे काम किया, जैसे बहुत सारी चीज़ें मैंने चेंज की है. लाइक पहले खाना बनता था, पानी हम पीते थे, तब हम पॉट्स यूज़ करते थे, क्या बोलते हैं उसको, जो बर्तन यूज़ करते थे वो कैसे होते थे, मिट्टी के और पीतल और तांबा, मोस्टली तांबा. मोस्ट ऑफ द टाइम घर पे क्या मिलता था, तांबा. खाना भी बनता था उसी में. अभी मैं एक थोड़ा सा पढ़ रहा था एक रिसर्च के अनुसार, तांबा में आप, प्योर तांबा में, कॉपर में आप खाना जब बनाते हो, इट इज़ 100% प्योर. मतलब उसमें जो जीवन, जिसको बोलते हैं न्यूट्रिशंस चाहिए, वो 100% आपको मिलते हैं, जो भी वो फूड में है पूरी की पूरी तरह. पीतल में होता है 80-90%. लेकिन अभी क्या है, स्टील और पीतल, पीतल नहीं, क्या बोलते हैं, स्टील और जर्मल एल्यूमिनियम और ये, मतलब बोलते हैं ना, एक तो फूड ऐसी आ रही है उसमें हम ऐसा उसमें पका रहे हैं ना कि उससे कुछ बचता ही नहीं है. हम रोज खा रहे हो सिर्फ, सबको काले चावल चाहिए नहीं, पॉलिश चावल चाहिए, सब निकाल दिया है ऊपर का, और जितने लंबे हो उतना मजा. चाइनीज खाका के आदत लगी है, जिसको क्या बोलते हैं, बासमती चावल, मतलब वो प्लास्टिक से या कुछ वो उससे बनाते हैं अभी, और बनाते भी है उसको पॉलिश. इतना बड़ा चावल होता है जाड़ा, उसको पॉलिश कर करके कर करके कर करके इतना सा पतला बना देते हैं, मतलब क्या रह गया आप सोचो, उसमें कुछ नहीं. और गांव के चावल आओ और बनाओ, कभी घर पे हंगामा हो जाएगा, ए क्या बना दिया. लेकिन सबको पता, ये सबको, बच्चों को भी, हमको सबको पता है कि वो इंपॉर्टेंट है, लेकिन हम ले नहीं पाते हैं. तो एटलीस्ट जो चीजें हम ले रहे हैं, कर रहे हैं, उसमें चेंजेस कैसे लाया जाए. अभी मैं भी गांव के चावल नहीं खाता, तो मैं बोला यार फिर क्या चेंज कर सकते हैं. आई आस्क ऑलवेज क्वेश्चन टू माई सेल्फ दैट हाउ आई कैन चेंज. आई स्टार्ट फाइंडिंग समथिंग. नेट पे जाओ, यूट्यूब पे जाओ, लोगों को पूछो तो उसका असर कैसा होता था उन टाइप के लोगों को. उन लोगों को बीमारियां क्यों नहीं थी, जो सब सालों साल उधर रहते थे जंगल में, उनको कुछ भी कैसे नहीं होता था. सी, नेचर ने सब कुछ सही बनाया है, उसके अकॉर्डिंग जाओगे जिंदगी में कभी कुछ नहीं होगा. हमारे पूर्वज जंगलों में रहते थे इसलिए वो हेल्दी और स्ट्रांग थे. अभी मैं सिंपल सी बात बताऊं एग्जांपल के साथ. जो प्राणी, जो एनिमल्स है जंगल में रह रहे हैं, वो मस्त और चुस्त होके जीते हैं. लेकिन उसी प्राणी को आप घर पे संभालने के लिए लेके आओ, उसका लाइफ कम हो जाता है ऑटोमेटिकली. उसको बीमारियाँ होगी. कितने सारे पशु वैद्यकीय ये हॉस्पिटल्स खोले गए हैं, और वहाँ जाओगे ना, हमारी जैसी लाइन लगी रहती है वैसी उनकी भी लाइन लगी रहती है. मैं गया था एक दिन, एक मेरे इधर का जो क्या बोलते हो कैट थोड़ा सा बीमार पड़ गया था, गया बोला भाई मेरे दोस्त को लेकर, इधर भी लाइन बोलते, मतलब ये प्राणी भी बीमार पड़ते हैं क्या बोलते. हाँ, जो क्योंकि हम उनको वो देते हैं जो नेचुरली उनके लिए बेस्ट नहीं है.
तो नेचर के हिसाब से हम चलेंगे ना तो कभी शायद मुझे ऐसा लगता है 99% टाइम कुछ होगा ही नहीं, जो बीमारियां है ये चीजें है. देन मैंने पहली चीज की कि भाई अभी बर्तन तो अचानक बदल नहीं सकता, नहीं तो मम्मी मेरे सर पे वो बर्तन मारेगी सब जो घर पे है. तो व्हाट आई डिड इज मैंने पहले मम्मी को बोला, गांव में ना वो जिसको हम बोलते हैं एक बर्तन है जिसमें पानी रख सकते हैं, किसका, कॉपर का, वो लेके आ जा मेरे लिए. वो लेके आई तो, और तांबा होता है वो अपना भगवान के पास रखते हैं, बोलते भगवान को बोला आपने बहुत पानी पी लिया अभी मुझे पीने दो. वो तांबा वहाँ से निकला और उससे मैं रोज पानी पीता हूँ. और उस तो छोटे पता नहीं किस तरह बहुत सारी चीज़ें पड़ी है लेकिन मुझे नहीं. लेकिन एक चीज़ है जो ये बोलो ना ऑटो सजेशन, पॉजिटिव एटमोसफियर क्रिएट हो रहा है अंदर ऑटोमेटिकली, बिकॉज उससे मैं अटैच था तो थिंग्स लाइक नहीं कुछ अच्छा कर रहा हूँ, कुछ अच्छा खा रहा हूँ, कुछ अच्छा पी रहा हूँ, तो एक सुकून मिलता है ना, दैट फीलिंग दैट्स कॉल्ड यू नो हैप्पीनेस, ट्रू हैप्पीनेस इज देयर, जो हम अंदर फील करते हैं, चीज़ों से नहीं आता. गोल सेटिंग हैपनिंग फॉर थिंग्स लाइक गाड़ी चाहिए, बंगला चाहिए, वो दैट इज नॉट ट्रू गोल सेटिंग एक्चुअली. दैट हैप्पीनेस शुड बी कम विद इन, राइट, दैट इज सो इम्पॉर्टेंट. तो ऑटो सजेशन में पहले मैंने वो चेंज किया दैट मैं जब पानी पीता हूँ तो एक पानी के साथ अपने आप को एक इंस्ट्रक्ट करता हूँ हमेशा. एक जैसे आई ऑलवेज सेज दैट अमृताय नमः, मतलब अमृत जा रहा है मेरे अंदर, एंड देन तीन इंस्ट्रक्शन देता हूँ और ये जाके मेरे बॉडी को हेल्दी, स्ट्रांग और एनर्जेटिक बना रही है. ये जैसे ही जा रहा है पूरे बॉडी को, दैट इज वॉट ऑटो सजेशन आई एम गिविंग. कुछ सोचने से अच्छा ये बेटर है ना, किसने गालियां दी थी वो सोचते सोचते ही पानी पी रहा हूँ, क्या ले रहा है अंदर, वही सब नेगेटिव थॉट्स इनडायरेक्टली. तो ये तो अच्छा है कि कुछ पॉजिटिव अंदर जा रहा है, दैट इज वॉट, और इट्स वर्क्स रियली, राइट. तो उस तरह से खाना खाते वक्त दैट जब भी मैं ले रहा हूँ तो यू नो हर निवारा मेरे अंदर जाके वो हर चीज़ को पूरी तरह से कंप्लीट कर रहा है जो ज़रूरी है मेरे पूरे शरीर को, लाइक दैट वे. तो इस तरह से आई स्टार्टेड टेकिंग स्मॉल स्मॉल स्टेप्स. अभी पानी के ऊपर है, मम्मी पापा को बोला है, मम्मी पापा बर्तन चेंज करने हैं, बोला बेटा मुझे कुछ नहीं तू लेके आ जा, वो कल से चेंज कर देंगे. अच्छी बात है अगर हेल्थ के, उनको पहले समझाया हाउ इट्स वर्क्स, कैसे हमारे लिए अच्छा है. तो इस तरह से मैं अपने लेवल पे आई एम स्टार्ट टेकिंग स्टेप्स ऑन माई सेल्फ. ऑटो सजेशन जैसे सोते वक्त है, हम वी ऑल नो दैट, वी मुझे पता नहीं क्या बोलना चाहिए, कैसे बोलना चाहिए, हर किसी के लिए कोई चीज़ें अलग होती है, लेकिन वी शुड स्लीप विथ पॉजिटिव थॉट्स, सिंपल. वी यू नो गेट अप अर्ली इन द मॉर्निंग विद द पॉजिटिव थॉट्स. नहीं है तो फिर से आंखें बंद करो, थिंक समथिंग पॉजिटिव, देन गेट अप. आई डू दैट. सोना है तो वी शुड गो विद दैट पॉजिटिव, कुछ भी हो. अभी ये देखा जाता है भगवान को प्रार्थना करना, भगवान की श्रद्धा रखना, इसका ये मतलब नहीं किधर भी लिखा हुआ है गो विद दैट थाली एंड ऑल, टेक दैट 501 रुपीज, पुट फ्रंट ऑफ गॉड, नारियल फोड़िए, फूल चढ़ाइए एंड देन आप नमस्कार करते हो तभी आपको आशीर्वाद मिलेगा. इट इज़ नॉट लाइक दैट. कहीं पर भी ऐसा, ये हर किसी के श्रद्धा का तरीका अलग है. जस्ट बी देयर, जस्ट से थैंक्स टू हिम फॉर हिज यू नो एवरी मूवमेंट. जो भी मुझे आज ये मूवमेंट मिला है, जो भी दिन मिला है, उसके लिए आपका शुक्रगुजार हूँ. है नहीं है मुझे पता नहीं, लेकिन एक एनर्जी है जो काम कर रही है, उसको ही मैं गॉड बोलता हूँ. दैट एनर्जी विच वर्क्स, राइट, दैट इज़ वॉट गॉड आई से ऑलवेज. मुझे पता नहीं क्या हो तो उसको थैंक्स बोलना है. दैट इज़ वॉट यू आर कनेक्टेड टू गॉड. ऐसा कोई ये नहीं है, लिखा हुआ नहीं है कहीं भी कि इसी तरह से आप पूजोगे. वो एक मिथ्स है हमारे जो हम अलग अलग जगह से लेके आते हैं एंड देन वी आर गोइंग थ्रू इट. तो इस तरह से ऑटो सजेशन के ऊपर मैं काम करता हूँ. मेरे ऊपर मेरे ख्याल से ये जो तीन चीज़ें मैंने बताई, पहली चीज़ें तो हम कर ही रहे हैं मेरे ख्याल से शायद, और जो हम यहाँ बैठे हैं हम तो डेफिनेटली कर ही रहे हैं. जैसे मैंने बोला फूड, उसके ऊपर हम आप जो बैठे हुए हो बहुत कम बाहर वाहर का खाते रहोगे, और खाते तो चाइनीज वीनीज तो बहुत ही कम. उसके बाद में मैंने बोला योगा एंड एक्सरसाइज यू मे बी यू आर डूइंग, देन स्लीप, वी आर टेकिंग इनफ रेस्ट एंड स्लीप एंड ऑल एज. लेकिन ये सबसे इम्पोर्टेंट तीन चीज़ें हैं लास्ट की जो मैं सबको बताना चाहता हूँ. डिसिप्लिन रखना लाइफ में सबसे इम्पोर्टेंट. डिसिप्लिन के तरीके अलग हैं, मैंने एक बताया सिर्फ फूड से रिलेटेड, हेल्थ से रिलेटेड. जीवन जीने का भी एक डिसिप्लिन होता है. इफ़ यू से द मिलिट्री पर्सन, ही हैज़ डिफरेंट डिसिप्लिन और वो उस तरह से बिहेव भी करते हैं, उनका बॉडी स्ट्रक्चर वैसा होता है. जैसे मैंने बताया एक बॉडी बिल्डर है, पहलवान है, तो उसका एक डिसिप्लिन अलग है, एवरीडे रूटीन अलग है. सो वी शुड मेक आवर ओन रूटीन.
अगर हमें उनका कुछ है कि भाई मुझे बॉडी बिल्डिंग में डोले शोले बनाने हैं और भारत श्री बनना है, महाराष्ट्र श्री बनना है और यूनिवर्स पे जाके मेरा नाम कमाना है, तो उसके लिए वो सब चीज़ें अलग रहेगी। लेकिन हम अच्छी हेल्थ मेंटेन रखने के लिए क्या अपना डिसिप्लिन नहीं बना सकते? एटलीस्ट वी कैन डू दैट। सो एटलीस्ट मुझे लगता है वो चीज़ें हम बना के उसके साथ अगर अकॉर्डिंग चले गए, बिलीव मी, अगले 90 डेज इन 3 मंथ्स कोई बताने की जरूरत नहीं, यू विल फील दैट समवेयर विद इन दैट आई एम फीलिंग एवरी डे। इन एवरी मॉर्निंग आई टेक हाफ एन आवर मेडिटेशन, इवनिंग 1 आवर मेडिटेशन एवरी डे। तो ये जो बैलेंस लाइफ ना, वर्ड से दैट संतुलन, राइट, यही है जिंदगी का सच्चा मकसद। संतुलित आहार, संतुलित विहार, संतुलित व्यायाम, जो भी आप चीज़ें करें वो संतुलित होनी चाहिए। क्योंकि राक्षस कोई और नहीं था, ये सब पिक्चरें कहानियां बना के राक्षस को अलग दिखाया गया है, राक्षस मतलब बुरा, अच्छा मतलब गॉड, ऐसा नहीं है। वी आर राक्षस, यू नो इविल इज देयर इनसाइड अस एंड गॉड इज देयर इनसाइड अस। वी हैव यू नो कॉइन को जैसे दो साइड है, उसी तरह हमारे भी दो साइड है। तो हमें किसको जन्म दे के बाहर निकलना है? इट इज ऑलवेज देयर, वो दोनों साथ में ही जाने वाले हैं। इसलिए तो कोई किसी का मर्डर कर रहा है, कहीं रेप हो रहा है, तो उन्होंने क्या किया, अपने अंदर के ईविल को जागृत रखा है, उसको घास फूस डाल रहे। उनका घास फूस क्या है? वही जो मैंने पहला कैटेगरी बताया, दारू, बीड़ी, सिगरेट, वही उनका घास फूस है। वो जिस तरह से वो हेल्थ को मेंटेन कर रहे हैं ना, तो यही होने वाला है उनसे, राइट। लेकिन हम अगर एक अच्छी कैटेगरी चाहते हैं तो एटलीस्ट अपने आप को डिसिप्लिन, हैबिचुअल और लास्टली एज आई सेड ऑटोसजेस्टिव अगर मूड पे रखे, तो डेफिनेटली हमारी लाइफ वैसी हो जाएगी जैसा हम चाहते हैं। लेकिन जैसा हम चाहते हैं होने के लिए हमें कुछ चीज़ों के ऊपर काम करना है। शायद हम चाहते तो है, नहीं भी होगा, लेकिन धीरे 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 स्टेप बाय स्टेप इफ़ वी वर्क ऑन इट, देन डेफिनेटली वी कैन अचीव आवर यू नो 100% प्योर और हेल्थियर हेल्थ 101%। सो वी विल स्टॉप टुडे इटसेल्फ फॉर टुडे। थैंक यू सो मच यू गाइस आर हियर, आप आए यहाँ पे, और थैंक यू फॉर हेल्प ऑल्सो टू गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी टू बी फ्रंट ऑफ यू एंड एक्सप्रेस माई सेल्फ, माई एक्सपीरियंस। थैंक यू सो मच।